मैं आप लोगों को आज एक बहुत अच्छी खबर सुनाने वाली हूँ। हमारी जो ये वाली फैमिली है ना, ये देखो यहाँ पे एक और मेंबर जुड़ गया है और वो अभी है मेरे हाथ में। ये देखो बड़ा है। खुशी के बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या बोलूं। मेरे को खुशी हो रही है और मेरे को हो रहा है दुख। हाँ तो दुख तो अपना बाद में सुना ना। गाइस यार मेरा दुख सुनो पहले। मेरे YouTube पे है 17 मिलियन, लेकिन साला स्ट्राइक की वजह से आ नहीं रहा है। और ये मेरी बहन कहाँ आ गया यार बहुत जल्दी। तो अपना दुख सुनाना अपने इसमें। चले अनबॉक्स कर फटाफट, अनबॉक्स कर भाई। खुल गया चले निकाल। ये ओ भाई साहब मस्त लग रहा है। दीदी का नाम क्या लिखा है? क्या नाम रहेगा मेरा? नाम वर्षा पुष्प तोड़े 1 मिलियन। वर्षा पुष्प तोड़े 1 मिलियन। उस पे हाथ मत लगा ना, खराब होता है फिर वो। कोटी के निशान। अरे मत लगा ना वहाँ पे। चलिए इधर दिखा। हाँ